हाय दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब भी खैरियत से होंगे। मैं शिक्षावाली आपकी सेवा में योग और आयुर्वेद दुनिया से मैं आपके सामने भी एक जो पेड़ दिखा रहा हूँ, आग का पत्ता, आग का पेड़, जिसको फायर लीव से नाम से जाना जाता है। अभी इसमें के फूलें छुटी है, पत्ता है और इसकी कलियों को दवाई के द्वारा यूज़ कर सकते हैं हम। अब मैं इस चंद कलियाँ निकाल रहा हूँ। आइए इसकी छोटी सी जानकारी अब आपके सामने देंगे हम। आग के पत्ते में इस तरह की फूल होती है। फूलों के दरमियान बीचों बीच एक कली है, बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइनदार कुदरती गहने के माफक, जिसके सुनहरे सोने के गहनों में इसका डिज़ाइन भी बनाया जाता है। ये कली है। एक और आपके अंदाजे के लिए दिखा रहा हूँ। इस तरह की कली है। इसको इस तरह से 1 बाय 1 लीव को निकालने के बाद आग के पत्ते के फूल के बीचों बीच इस तरह का एक कांड है, जो बहुत ही महत्वपूर्ण दवाई का काम करता है। आप देख रहे हैं, ये जो फूल मैं आपको बता रहा हूँ, इस फूल के खासियत ये है, सर्दियों में आने वाली खांसी, दमा, कफ, अस्थमा, किसी को भी सांस की तकलीफ़ है, थियोस्टेलिन या तो कुछ ऑक्सीजन पंप यूज़ कर रहे हैं, उनके लिए बढ़िया इलाज इस फूलों के कलियों के द्वारा हम आराम से दवाई बना सकते हैं। अब आप फूल देख रहे हैं, इस तरह के एक 50 फूल ले लीजिए। सभी जगह आप इस तरह का झाड़ आपको मिलेगा, जिसको आग के पत्ते के नाम से जानते हैं। इन फूलों को 50 फूलों को लेना है। 50 फूलों में 30 काली मिर्च, ब्लैक पेपर, 30 काली मिर्च के दाने, 30 काली मिर्च के दानों को पाउडर कर ब्लैक पेपर पाउडर, और ये 50 इस तरह के फूल, और उसके अंदर 50 ग्राम गुड़, जागरी, तीनों को मिश्रण करके छोटी छोटी गोलियां बनाना है। एक सुबह में, एक दोपहर में, एक रात में। इस तरह से 50 गोलियां आपको डेली 3 के हिसाब से 15 दिन में आपको इसका इलाज, शिफा, तंदुरुस्ती सब पता चल जाएगी। और अस्थमा से आने वाली खांसी, दम, कफ, जिसको ऑक्सीजन लेवल में 19-20 हो रहा है, 92, 91 बता रहा है, 90 के आसपास चल रहा है मामला, उनको भी इस तरह की गोलियां बनाकर, अगर इमरजेंसी है, ऑक्सीजन पे है, वेंटिलेटर लगा रहे हैं, सरकारी दवाई, इलाज, जो भी आपकी एलोपैथिक इलाज है उसको जारी रखिए। उसके साथ साथ इस तरह की काली मिर्च, ये फूल और गुड़ मिला के सम्मिश्रण में 50 फूलों को 30 काली मिर्च लगेंगी, 30 पीसेस उसका पाउडर, और थोड़ा 50 ग्राम गुड़, सबको मिला कर क्रश करना है। इसकी गोलियां बनाकर दिन में 3 मरतबा खाने से अस्थमा की खांसी, अस्थमा से आने वाली कफ की शिकायत सब दूर हो जाएगी। और अगली वीडियो में और नई आप सब जानकर रखने वाली जड़ी बूटियों के साथ फिर मैं आपके साथ हाजिर होऊंगा। शिक्षावाली, धन्यवाद।